जामिल का वायरिंग के ऊपर बात करते हैं। जामिल का जो पैकेज यूनिट का वायरिंग है, मॉडल ये है PY, PMY, PS। ये ओल्ड मॉडल हो या नया मॉडल हो, सबका जो वायरिंग यही है। PTX का वायरिंग ये नहीं है, PTX का थोड़ा अलग है, वो एक अलग है। लेकिन अभी सिर्फ हम लोग इसके वायरिंग के ऊपर बात करते हैं। अभी PY, PMY, PS जो भी, जिसमें एक बोर्ड आपका देखे होंगे, जो ये ECB बोर्ड है, जिसका जो पार्ट नंबर है, PCB में पार्ट नंबर लिखा हुआ है 800-65263, या दूसरा वाला 800-65276। ये दो PCB ये बोर्ड है। इसके ऊपर वायरिंग के ऊपर हमने कुछ वीडियो बनाए हैं, लेकिन डायग्राम के ऊपर नहीं बनाया। किसी भाई ने कहा था कि डायग्राम के ऊपर डायग्राम को लेके आप एक्सप्लेन करें, तो इसके लिए ये वीडियो है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग जाएंगे फेस लाइन के ऊपर, जिसको हम बोलते हैं HVTV, हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक। कोई भी AC हो, कोई भी पैकेज यूनिट, ये कॉमन होता है, सब कॉमन है। वायरिंग में थोड़ा सा आपको मॉडिफाई, थोड़ा चेंजिंग होता है, लेकिन हाँ। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा होगा, गौर करेंगे, HVTV हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक, यानी जो 3 फेस का वायर है वो यहाँ पर कनेक्ट होगा। L1, L2, L3 लिखा हुआ साफ है। ये वायर आपको सब जगह चला जाएगा। क्या है? कंप्रेसर 1, कंप्रेसर 2, फैन 1 और ब्लोअर मोटर, यानी कि आपका 2 कंप्रेसर, एक कंडेंसर फैन, 2 कंडेंसर फैन, यानी सेम वही की, और एक आपका ब्लोअर है। ठीक है, यानी सब फैन आपको यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर का इनपुट्स में लग गया, और ब्लोअर का वायर कॉन्ट्रैक्टर का आउटपुट में लग गया, फैन का वायर कॉन्ट्रैक्टर का आउटपुट में लग गया, कंप्रेसर का आउटपुट में, और इस तरह का आप ये लगा लिए। ठीक है, ये आपका कनेक्शन हो गया। मेन जब प्रॉब्लम होता है, ये तो कनेक्शन से बहुत ईजी है, मेन है कंट्रोल के प्रॉब्लम होते हैं। ठीक है, अभी हम लोग जाएंगे कंट्रोल के ऊपर। कंट्रोल के ऊपर आप यहाँ लिखा हुआ है 2 HVTV 2 NTP, यानी ये बोल रहा है आपको 2 HVTV हाई वोल्टेज टर्मिनल ब्लॉक से ये लाइन लेना है। यानी ये फेस लाइन आपको जो लेना कहाँ से है? HVTV हाई वोल्टेज, यानी फेस L1 से। यहाँ सब कुछ लिखा है, क्लियर है। L1 से आप एक वायर लीजिए, L1 से लिखा हुआ है, वो पूरा क्लियर कर दिया है। HVTV से वायर लेना है, L1 से वायर लेना है, तो L1 कहाँ पर है? यहाँ से आप एक लाइन ले लिए, लेके आए। दूसरा क्या लिखा है? वो NTB, न्यूट्रल टर्मिनल ब्लॉक से ये लाइन लेके आना है। यहाँ पर NTB है, न्यूट्रल टर्मिनल ब्लॉक। तो 2 लाइन आपका आ गया। ठीक है, तो आपका जो N है, तो जामिल का जो कोड वर्ड नंबर है, मैंने बहुत बार बताया, वो नंबर 2 है। जामिल का 99% AC में, 1 मिनट, 99% AC में, 1% मैं छोड़ रहा हूँ, क्योंकि कुछ AC में N का वायर कहीं और भी लगा है, इसके लिए। तो कोई भी हो थोड़ा चेक कर ले। हाँ, लेकिन वो AC अलग है, उसका मॉडल अलग है, लेकिन हाँ, उस पर मैं बात करूँ, फिर बात वो मिक्स हो जाएगा, फिर प्रॉब्लम समझाने में या समझने में दिक्कत हो जाएगा। लेकिन 1% AC में नंबर 2 का वायर कहीं और भी इस्तेमाल किया गया है, मैंने देखा और है वो। ठीक है, अभी इस पर बात करते हैं। तो एक आपको, तो दोनों मिला के कितना हो गया? L1 और N 220, यहाँ लिखा भी है 230। सब कुछ क्लियर है, बस थोड़ा पढ़ना है, इसीलिए पढ़िए, इसी समझ में आएगा। ओके, अब L1 का वायर जब 220 आपको ये मिला, ये कहाँ लेके गया? ये वायर L1 से जो आ रहा है, यहाँ पर आपको 1B एक टर्मिनल है, जो ATB बोलते हैं, ATB एक्सिलरी टर्मिनल ब्लॉक। वहाँ पर आप ये जो वायर यहाँ से जो इन हुआ, ये आउट होगा, तो इस वायर का नंबर हो जाएगा 1B। ठीक है, बाद में 1B और 1A में एक जंपर है, दोनों के बीच में एक जंपर लगाया है। लेकिन मान लीजिए आप यहाँ पर एक चीज़ इस्तेमाल करनी है, यहाँ पर एक लिखा हुआ SD, स्मोक डिटेक्टर। अगर यूज़ करना है तो आपको ये जंपर निकाल के एक वायर आपको 1A और एक 1B में लग जाएगा। स्मोक डिटेक्टर का वायर 1A 1B में लग जाएगा, अगर यूज़ करना है। तो नहीं करना है तो हटा दीजिए। दूसरा ये भी बात पता चला कि स्मोक डिटेक्टर का वायर जब 1A 1B में लगेगा, तो वो क्या होगा? नॉर्मली क्लोज होना चाहिए, यानी स्मोक डिटेक्टर का वायर क्लाइम मीटर से चेक करेंगे तो कंटिन्यूटी दिखाना चाहिए। वो अगर नहीं दिखाएगा तो वोल्टेज आउटपुट नहीं करेगा, पास नहीं करेगा। तो ठीक है, तो यानी कि वो उसको पास नहीं करेगा तो AC स्टॉप हो जाएगा। इसीलिए इसको लगाया जाता है कि वो स्टॉप किया तो ये पूरा यहाँ से आगे जब वो आउटपुट रोका, पूरा सिस्टम में वोल्टेज रुक जाएगा, तो वो स्टॉप हो जाएगा, इफ़ इन केस अगर फायर होता है तो। ठीक है, अगर SD का वायर है तो आपको एक 1B और 1A में लगाना, नहीं है तो यहाँ से एक जंपर लगा के आगे बढ़ के 1A का वायर और टर्मिनल 1 में एक जंपर लगाना है। ओके, 1A का वायर और 1 में, दोनों में एक जंपर लगाना है। फिर वहाँ पर कुछ लिखा हुआ है UVM, अंडर वोल्टेज मॉनिटरिंग, या मॉनिटर जो भी आप कह लें उसको आप। ठीक है, वहाँ पर आपको ये इस्तेमाल अगर है, अगर यूनिट में है
कुछ यूनिट में नहीं है, पुराने मॉडल में स्पेशली, नए में तो है लेकिन नहीं है, तो फिर वो डायरेक्ट आपका जंप हो जाएगा। लेकिन अगर है और रहना ही चाहिए कन्फर्म, वो बहुत काम की चीज़ है, एक बहुत अहम सेफ्टी डिवाइस है वो, तो होना चाहिए। और अगर है तो क्या करना है, फिर आपको ये जंपर को हटा देना होगा। तो यूवीएम का जो क्लोज पॉइंट है, यूवीएम का जो आउटपुट में जो क्लोज पॉइंट है, एक वायर जाएगा 1A में और दूसरा 1, ठीक है। अब यहाँ 1 से आप लेके आए, ठीक है ना, 1 से लेके गए सीधा, यहाँ से आपको जो ये कहाँ जा रहा है, पीसीबी बोर्ड में, यहाँ आपको L1 लगाना। देखिए यहाँ पर लिखा है L1, बहुत छोटा सा माइनर सा है लिखा है, लेकिन यहाँ लिखा है देखिए, यानी पूरा ये जो आपको आ रहा है पूरा L1 है, वो इतने चीज़ों के वो गुजार के ला रहा है, सब कुछ उसके बीच में जो भी है सेफ्टी सब लेके आ रहा है सब टोटल। लेकिन आपको जो अगर देखें, आपका जो स्टार्ट और एंड पॉइंट जो टोटल आपका क्या है, वो फेस है, ठीक है। तो यहाँ फेस किसी कारण से रुका, यानी एसटी की वजह से, यूवीएम की वजह से, तो वो पीसीबी में पावर नहीं आएगा, तो जो भी आपका कंट्रोल स्टॉप हो जाएगा। तो सेफ्टी डिवाइस हो गया ये आपका यूवीएम, ओके, और एसटी दो आपका यहाँ पर हो गया। बाद में यहाँ तक हम लोग फेस तक पहुँचे। अब हम लोग पहुँचेंगे, पहले कहाँ पर पहुँचना है, न्यूट्रल पे, ठीक है। यहाँ पर आपको देखिए N1 लिखा हुआ, पीसीबी और न्यूट्रल भी लिखा हुआ, दोनों लिखा हुआ। तो यहाँ पर आपका ATB2, ATB देखिए, ATB एक्चुअली टर्मिनल ब्लॉक, वही जो न्यूट्रल है वो यहाँ पर न्यूट्रल लाइन आपको एक बोर्ड में डाल देना है। तो दोनों आपका 220 हो गया, ठीक है। ये आपका 220 पीसीबी को मिल गया, ओके, ठीक है। अब बाद में आप यहाँ पर देखिए, यहाँ एक फ्यूज़ इस्तेमाल करता है जामिल, पीसीबी के बोर्ड में एक फ्यूज़ वहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर आपको ये ट्रांसफार्मर का जो क्लिप है वो यहाँ पर आपको जैक जो है वो यहाँ पर इंस्टॉल होता है। ये ट्रांसफार्मर है, ठीक है ना। तो ट्रांसफार्मर का जो जैक है वो यहाँ पर 2 पॉइंट है, एक इन है एक आउट है। ये इन है जो ना, दो दिख रहा है, जो रेड लिखा हुआ है जो प्राइमरी, तो ये इन है, ये आपका सेकेंडरी है, ये आउटपुट यहाँ लगेगा। तो ये आपका इजीली वो मैच, क्योंकि दोनों अलग अलग, इसमें 4 है इसमें 2 है, तो 2 को 2 में लगाइए, 4 का 4 में, ये आपका हो गया, ठीक है। अब हमको जाना कहाँ पर है, जाना है सबसे पहले हम लोग 1 बाय 1 करके इस्तेमाल करते हैं, ऊपर से इस्तेमाल करते हैं सीसी यानी कंप्रेसर कॉन्टेक्टर। कंप्रेसर कॉन्टेक्टर, तो कंप्रेसर कॉन्टेक्टर का एक बार चला गया टर्मिनल 2 यानी न्यूट्रल लाइन में, ठीक है। पूरा ये न्यूट्रल लाइन है, ये याद रखिए, यहाँ से लेके पूरा ये यहाँ तक पूरा न्यूट्रल लाइन है, यहाँ तक, ठीक है। तो पूरा न्यूट्रल लाइन है। तो कॉन्टेक्टर का ये क्या है, ये जो पहचान है ना, ये गोल साई क्या है ये, यानी कंप्रेसर कॉन्टेक्टर का कॉइल की बात कर रहा है वो, इसकी बात कर रहा है वो, ये है ये, हाँ, ये पहचान याद रखो, ये कोयल की पहचान है, हाँ, ये कोयल की बात कर रहा हूँ, ये इसकी बात कर रहा है, यानी कोयल है ये कंप्रेसर कॉन्टेक्टर का कोयल। तो इसमें एक न्यूट्रल लगेगा, तो उसी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो कंप्रेसर कॉन्टेक्टर का एक न्यूट्रल आप लगा दीजिए, लग गया। दूसरा वाला वायर आपको सीधा लेके आकर पीसीबी में लगाना है। पीसीबी में लिखा हुआ क्या है, COMP कंप्रेसर, शॉर्ट में 1, वायर नंबर 3A होगा, ठीक है। वायर का नंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अच्छा है क्योंकि जामिल में काम करो तो ये नंबर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर कंपनी अपना नंबर चेंज कर देगा, ओके। तो ये आपका कंप्रेसर कॉन्टेक्टर का वायर निकाल के पीसीबी के बोर्ड में आप लगा दीजिए, जहाँ पर लिखा हुआ COMP। सेम दूसरा वाला CC2, एक समझ गए, सबका सेम है, बाकी फिर भी एक्सप्लेन कर रहे हैं। ये आपका लग गया न्यूट्रल, दूसरा वायर लेके आइए आप पीसीबी में, कहाँ पर लगेगा, COMP2 कंप्रेसर 2, वायर नंबर 3B है, ठीक है। बाद में आपका PDS है, पम्प डाउन सोलेनॉइड वाल्व 1 है, ठीक है। इसको भी सेम 2 अगर मिल लग गया इसमें जितने में, तो ये कंफर्म का हो गया, ये 220 वोल्टेज का कॉइल है, हाँ, ये भी एक बात है। जामिल के एसी की बात कर रहे हैं, फिर हर एसी का अलग वोल्टेज होगा, हो सकता है 110 का भी हो, 24 एसी हो, लेकिन इस एसी का जो है आपको जो, क्योंकि जामिल का L1 और N जो है 220 है, तो वही पूरा आपका ये आउट हो रहा है ना। तो ये आपका PDS में जो लग रहा है, एक आपको 2 में जाएगा, तो 2 में चला गया, तो ये आपका हो गया आपका न्यूट्रल लाइन, और आपका जो पम्प डाउन सोलेनॉइड का जो दूसरा वायर वो आएगा पीसीबी में। पीसीबी में जो इस तरह से जो वायर आता है, जो जामिल नंबर यूज़ करता है 4A, और पीसीबी में लिखा हुआ P1, यानी पम्प डाउन, शॉर्ट में पम्प डाउन सोलेनॉइड वाल्व का P लिखा हुआ है 1, ठीक है। दूसरा आप जाएं, फिर आपको पम्प डाउन सोलेनॉइड का 2 पे न्यूट्रल लग गया। आपको ज़्यादा डिटेल के लिए उसको लिखा भी है C नोट 3, यानी पेज नंबर 3 पे जाके आप चेक करें, ठीक है।
यहाँ से आप आके यहाँ पर लगा दें, यहाँ P2 पे 4B। ओके, उसके नीचे में आएंगे हम लोग BMC, यानी ये दूसरा वाला BMC नहीं है, जो दिल्ली वाला नहीं है, तो इसका डायग्राम वाला BMC ब्लोअर मोटर कॉन्टेक्टर। तो इसको भी आपसे इसको न्यूट्रल मिल गया, लाइन 2। बाद में उसका जो दूसरा हिस्सा है कोयल का, दूसरा हिस्सा से लेकर आप PCB में लेकर आए, जहाँ पर लिखा हुआ इन फैन वायर नंबर 14। ओके, यहाँ तक पहुँच गया। अब आगे पहुँचे, आगे पहुँचने के लिए बाद में हमारे पास आएगा आपका हीटर। हीटर में एक आपको देखेंगे, जब भी हीटर लगता है तो उसमें एक सेफ्टी डिवाइस यूज़ करते हैं जिसका नाम है AFS, एयर फ्लो स्विच। एयर फ्लो स्विच का वायर को आप लेके आए और आपको ज़्यादा डिटेल के लिए पेज नंबर 3 पे जाना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन इसमें हम आपको एक्सप्लेन कर दे रहे हैं। तो न्यूट्रल लाइन को आप लेके आए, ठीक है, लेके आए और उसको लगाए NO पे। एयर फ्लो स्विच में 3 ऑप्शन है, कॉमन, NC, NO। तो ठीक है, तो वो आपको जो लगेगा, जो न्यूट्रल लाइन वो लगेगा NO में, जब ठीक है, जब फ्लो नहीं रहेगा तो वो NO में, ठीक है। अब बाद में ये क्या है, कॉमन का वायर, कॉमन में जो वायर यूज़ किया 28 से हीटर कॉन्टेक्टर दोनों हीटर में दिया है, यानी यहाँ भी 28 है, यहाँ भी 28 है, दोनों में जंपर है, और एक वायर एयर फ्लो स्विच पे लेके आया है। जब फ्लो होगा तो ये क्लोज हो जाएगा, इसको पावर मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा हिस्सा हीटर 1 में गया है, हीटर 2 पे गया है, ठीक है। तो वह हीटर का जो नंबर है 29 और 29 और 30, हीटर 1 हीटर 2 वहाँ लिखा भी है, सबकी ले ली। अब रहा है यहाँ पर X1 और X2 वायर नंबर 41A और 41B, ये लिखा हुआ है VFC कनेक्शन के लिए, यानी कि DDC और BMS कनेक्शन के लिए। अगर कोई इंडिकेशन लेना चाहता, ऑप्शनल मौजूद है, वो चाहे तो यूज़ कर सकता है। तो यहाँ से, और इसका सेम वही है कि अगर जब ये ट्रिप करेगा तो आपको यहाँ पर अगर न्यूट्रल से चेक करेंगे तो 220 वोल्टेज दिखाएगा। जब ये ट्रिप करेगा तब, नॉर्मल में नहीं दिखाएगा। जब ट्रिप करेगा तो इस लाइन में जब आप चेक करेंगे न्यूट्रल से, यानी कि इस लाइन से, न्यूट्रल से 2 से, और इसमें 220 वोल्टेज दिखाएगा ट्रिप के बाद। ट्रिप जब नॉर्मल ओके तो नहीं दिखाएगा, ओके। अगर दिखा दिया तो उसका मतलब है कि ट्रिप हुआ है किसी रीज़न से, फिर वो टेक्नीशियन को चेक करना पड़ेगा। तो ये हीटर हमारा फिनिश हो गया। अब बचा हमारा एक और जो मेन अहम पार्ट है, वो है FMC फैन मोटर कॉन्टेक्टर। उसको भी सेम है, आपको नंबर 2 डाल दिए और दूसरा हिस्सा लेके आए। दूसरा हिस्सा जो कोयल से एक वायर जो निकल रहा है जो दूसरा तरफ से, वो डायरेक्ट PCB में नहीं जाएगा, वो आके जो मोटर के अंदर TOP है ना। तो TOP है, तो TOP क्या है, ये थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन है, यानी कि इफ़ इन केस मोटर अगर गर्म हो जाता है, मोटर हिट हो जाता है किसी वजह से भी, तो वो क्या करेगा, वो यहाँ से जो आगे पावर नहीं जाने देगा, ठीक है, पावर वो स्टॉप करेगा ना। पावर यहाँ से जा रहा है, PCB से जा रहा है, यानी वो आगे जाने नहीं देगा, स्टॉप करेगा, यानी कि वो ले रहा है, यहाँ से आगे जाने नहीं देगा कोयल को, ठीक है ना। तो ओके, अब बाकी सब नॉर्मल रहेगा तो ये क्लोज है, तो सीधा ये चल जाएगा आपका यहाँ पर, लेकिन ठीक है यहाँ पर तो क्या है, ये आउटडोर फैन 2, आउटडोर फैन 1 ये लगा। यहाँ से एक सीधा एक जंपर लेके आपको दोनों को लगा देना है, ठीक है, ओके। अब बाकी इधर का जो कनेक्शन है, जो कंट्रोल का मेन कनेक्शन LP HP और भी जो चीज़ों का, उसको हम लोग वीडियो पार्ट 2 में करते हैं। वीडियो थोड़ा बड़ा हो जा रहा है, ठीक है, तो आप नेक्स्ट वीडियो में उसको बनाते हैं। ओके, यहाँ तक के लिए बहुत शुक्रिया, थैंक यू।